Okay, let us continue with the revision of application of trigonometry. Let us start with the next question. Angle of elevation of a jet plane from a point A on the ground, it is found to be 60 degree. ग्राउंड पे हमने एक पॉइंट ए लिया, यहां से जब प्लेन का एंगल ऑफ एलिवेशन, दैट मींस प्लेन इज एट द टॉप एंड द प्लेन इज ऑब्जर्व फ्रॉम द ग्राउंड, इज बीइंग ऑब्जर्व फ्रॉम द ग्राउंड एंड एंगल ऑफ एलिवेशन, लेट द पोजीशन ऑफ द प्लेन बी एट दिस पॉइंट, एंगल ऑफ एलिवेशन वॉज फाउंड टू बी 60 डिग्री, राइट? देन ही सेज after a flight of 30 seconds the angle of elevation changes to 30 degree and the jet is flying at a constant height of 3600 root 3 what he says uske baad fir se aeroplane ko dekhe ja raha hai banda jo bhi observe kar raha hai and after some time aeroplane it comes to the point c same constant height pe aeroplane fly kar raha hai aise टिल्ट नहीं हो रहा, ठीक है, कभी ऊपर कभी नीचे, ऐसे होता भी नहीं एरोप्लेन, ठीक है? So when it is being observed after some times, the position of the aeroplane is at point C and the angle of elevation now changes to 30 degree, right? And aeroplane is flying at constant height of 3600 root 3. That means the height of the aeroplane from the ground it was found to be 3600 root 3. थर्टी सिक्स हंड्रेड रूट थ्री जो है वो एरोप्लेन की हाइट ग्राउंड से हमें दी हुई है. आफ्टर 30 सेकेंड, दैट मीन्स ये जो उसका डिस्टेंस है जिस टाइम में उसने ये वाला डिस्टेंस हॉरिजॉन्टली ट्रेवल किया है, इट इज गिवन टू बी 30 सेकेंड. 30 सेकेंड के डिस्टेंस के टाइम के बाद it is coming to point C, right? So we want to find the speed of the jet plane. Hame speed chahiye. Kal bhi humne ek aisa question kiya tha, what is the formula for speed? This is distance upon time. Speed ka formula hamare paas distance upon time. So hame sabse pehle ye wala distance find karna hai, time hame diya hua hai and accordingly we will proceed. So ye wala distance I told you yesterday that no triangle is there which lies in the upper portion. That means this distance can't be detected like BC. We will deduct the distance DE, which is actually equal to BC. So there are two right angle triangles which are to be used. So firstly, I am using the smaller right angle triangle BDA. So in triangle BDA, if you see, this is perpendicular upon base is equal to 1060 degree. And BD it is given to be 3600 root 3 upon AD. 1060 is root 3. Solving it, you will get AD equal to 3600. So, आपके पास AD की वैल्यू जो है वो 3600 आ. And now we will proceed towards the next triangle, that is triangle CEA. So, in triangle CEA, if we see perpendicular CE upon base AE, this is equal to tan 30 degree, right? What is the value of CE? This is the height at which the aeroplane is flying and it is flying at a constant height. So it will remain the same, 3600 root 3 upon AE, this is equal to tan 30 degree, that is 1 by root 3. Doing the cross multiplication, AE is equal to 3600 root 3 multiply root 3. So AE is equal to 3600 into 3. This. So you know, according to figure, this AE, it is consisting of the two parts. One is AD, another is DE. इनको हम इसको हम break कर देते हैं AD plus DE की form में. 10,800. तो आप values replace कर दो. एडी की वैल्यू आप फाइंड कर चुके हो, दिस इज 3600 प्लस डीई, दिस इज 10,800. सो यू विल बी हैविंग डीई इज इक्वल टू 10,800 माइनस 3600.
So DE is equal to 7200 meters. So the distance that that aeroplane is traveling in 30 seconds, it comes out to be 7200. क्या क्या find करना था हमें? एक तो distance and second that we need to find is speed. So using the formula for speed. Speed is equal to distance upon time. Distance traveled is 7200 and time is 30 seconds. ठीक है, सो ये आपकी जो स्पीड है वो मीटर पर सेकंड में आ रही है. आप इसको अगर पूछा गया है किलोमीटर पर आवर्स में निकालो ओनली, देन अदरवाइज यू कैन फाइंड इट इन मीटर पर सेकंड आल्सो. सो इसको हम अगर किलोमीटर पर आवर में चेंज करना चाहें, दिस विल बी 3600 upon 1000, या फिर आप सीधा लिख लो 18/5, है ना, सीधा याद रखो 18/5 किलोमीटर पर. सो स्टिल आई कैन सी ओनली 20 स्टूडेंट्स आर देयर इन द ऑनलाइन क्लास एंड 9 आर सिटिंग हियर, दैट मींस 29 स्टूडेंट्स दे आर अटेंडिंग द क्लास. You know the expected date of board's exam, it is in April, and in the last of April most probably. So much time is there. So don't take it. Don't मतलब used to be like lethargic कि अब हमें मतलब अभी board के paper आने वाले हैं, छोड़ो पड़े school जाने को, like that. इस तरह की जो strategies हैं इनको अब जो है वो बंद कर दो. Right? बहुत time पड़ा है अभी. 2 months are there. तो अपना स्कूल आना शुरू करो. ये ऐसे घर पे बैठ के अपने आप को और ज्यादा आप जो है वो लेजी कर रहे हो, और पेपर अभी दूर हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप जो है लेजी और होते जाओ. सो बेटर होगा कि अपने आप को थोड़ा करो अब बकअप स्कूल आने के लिए. चलिए लेट अस स्टार्ट विद द नेक्स्ट क्वेश्चन. An aeroplane when flying at a height of 4000 meter from a ground passes vertically above another aeroplane at an instant. When the angles of elevation of the two planes from the same point on the ground, they are found to be 60 degree and 45 degree. Find the vertical distance between the aeroplanes at that instant. देखो क्या कह रहा है. इसमें थोड़ा सा डिफरेंस है. द क्वेश्चन इज रिगार्डिंग टू एरोप्लेन्स. नाउ एन एरोप्लेन व्हेन इट इज फ्लाइंग एट ए वर्टिकल डिस्टेंस ऑफ 4000 मीटर फ्रॉम द ग्राउंड. ग्राउंड से 4000 मीटर के डिस्टेंस पे एरोप्लेन इज फ्लाइंग. इट इज फ्लाइंग एट ए डिस्टेंस ऑफ 4000 किलोमीटर फ्रॉम द ग्राउंड. 9 स्टूडेंट है. When it is flying at a distance of 4000 meter from the ground, it is vertically crossing the another aeroplane. रास्ते में vertically इसने एक दूसरे aeroplane को cross किया, जो कि एक ही direction में. Vertically means एक ही direction में. ये नहीं कि ये वाला aeroplane यहाँ था या वहां था. एक ही direction में इसने, जैसे ये aeroplane जा रहा है, एक aeroplane आया, उसको ऐसे ही उसी line में cross करके, ठीक है? वर्टिकली उसी लाइन में उसको क्रॉस करते हुए क्यू एरोप्लेन वॉज देयर एंड दिस एरोप्लेन पी विच इज एट ए हाइट ऑफ 4000 मीटर फ्रॉम द ग्राउंड इज क्रॉसिंग द एरोप्लेन क्यू एट एन इंस्टेंट. एंगल ऑफ एलिवेशन ऑफ द टू प्लेन्स फ्रॉम द सेम पॉइंट ऑन द ग्राउंड फाउंड टू बी 60 डिग्री एंड 45 डिग्री. दोनों प्लेन्स को जो है ऑब्जर्व किया जा रहा है एक पॉइंट ग्राउंड से. आई एम टेकिंग दैट पॉइंट टू बी ए. इस प्लेन को देखा और इस प्लेन, टू प्लेन्स दे आर बीइंग ऑब्जर्व फ्रॉम द सेम पॉइंट ऑन द ग्राउंड. केशव रिकी देयर इज नथिंग टू लाफ अबाउट एंड नथिंग टू कमेंट ऑन.
हाँ लगता है आपको बहुत कुछ है। हाँ किसी इसमें क्यों आप कमेंट करोगे, इसने क्या बिगाड़ा आपका, लोगों पे करोगे आप, आई नो यस। तो जो जब हमने दो प्लेन्स को द पर्सन इज ऑब्जर्विंग फ्रॉम द सेम पॉइंट एंगल ऑफ एलिवेशन दे आर गिवन टू बी 45 डिग्री एंड 60 डिग्री। हाँ जी समर्थ जी ये बताओ कि 45 डिग्री एंगल किस एरोप्लेन के लिए होगा एंड 60 डिग्री एंगल किस एरोप्लेन के लिए होगा। बिल्कुल ठीक, 45 क्यों के लिए होगा, बिकॉज जितना नजदीक है हमारे पास एंगल उतना ही कम, और जिसको ज्यादा हाइट पे देख रहे हैं एंगल उतना ही ज्यादा। ठीक है, सो दिस इज द फिगर अकॉर्डिंग टू द गिवन क्वेश्चन। ही सेज फाइंड द वर्टिकल डिस्टेंस बिटवीन द एरोप्लेन्स एट द इंस्टेंट। इस पूरी फिगर के अकॉर्डिंगली और इस पूरी सिचुएशन के अकॉर्डिंगली वी नीड टू फाइंड द वर्टिकल डिस्टेंस बिटवीन द टू एरोप्लेन्स। दिस इज द वर्टिकल डिस्टेंस बिटवीन द टू एरोप्लेन्स, दैट मीन्स वी वॉन्ट टू फाइंड द डिस्टेंस पी क्यू। एक टाइम के बाद अगर हम देखें तो ये क्यू और पी जो है एक ही लाइन में है, इनके बीच में सर्टेन वर्टिकल डिस्टेंस है, दैट इज पी क्यू, एंड वी नीड टू फाइंड दैट पी क्यू, हमें ये पी क्यू ही फाइंड करना है, राइट। चलिए लेट अस प्रोसीड। अगेन यू कैन सी दैट देयर आर टू राइट एंगल ट्राइंगल्स। इन्हीं राइट एंगल ट्राइंगल्स को अगर हम देखें ध्यान से, वन इज पी बी ए एंड अनदर इज क्यू बी ए। सो सबसे पहले मैं क्यू बी ए स्मॉलर वाला ट्राइंगल ले लेते हैं। एक्चुअली हमें जो डिस्टेंस पता है वो पूरा है पता है, तो बड़े वाला ट्राइंगल ही पहले लो। सो दिस इज परपेंडिकुलर अपॉन बेस, दिस इज इक्वल टू टेन 60 डिग्री, राइट। दिस इज 4000 अपॉन ए बी एंड टेन 60 इज रूट थ्री। सो ए बी इज इक्वल टू 4000 अपॉन रूट थ्री। ये हमारे पास ए बी की वैल्यू आ गई, दैट मीन्स इस बेस की वैल्यू, राइट। नाउ वी आर गोइंग टू अप्लाई द ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज इन द स्मॉलर ट्राइंगल, दैट इज क्यू बी ए। सो यूजिंग द कॉन्सेप्ट अगेन, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, वो डिस्टेंस वो पी जिस हाइट पे ग्राउंड से फ्लाई कर रहा है वो डिस्टेंस देखते हैं बाद में, माइनस माइनस करना पड़ेगा फिर देखते हैं कैसे बनती है बात। क्यूबी अपॉन ए बी इज इक्वल टू टेन 45। सो क्यूबी हमने एज इट इज लिख दिया, ए बी की वैल्यू अभी अभी हमारे पास 4000 अपॉन रूट थ्री आई है, उसको पुट कर दो, टेन 45 इज वन। सो यू विल गेट क्यूबी इज इक्वल टू 4000 अपॉन रूट थ्री, ये आपके पास क्यूबी आ गया। एंड वट वी नीड टू फाइंड, वी नीड टू फाइंड द वर्टिकल डिस्टेंस बिटवीन द टू एरोप्लेन्स, दैट इज वन एरोप्लेन विच इज एट द पॉइंट पी एंड अनदर एरोप्लेन विच इज एट द पॉइंट क्यू, देयर वर्टिकल डिस्टेंस इज टू बी फाइंड आउट। दिलप्रीत इज देयर इन द क्लास, नो दिलप्रीत नो नीड टू अटेंड द क्लासेज, है ही नहीं है दिलप्रीत क्लास। दिलप्रीत यू नीड अ लॉट ऑफ हार्ड वर्क, यू नो योर प्रीवियस एग्जाम परफॉर्मेंस वेरी वेल, एंड इफ यू आर नॉट डूइंग दिस टाइम बेटर देन यू कैन इमेजिन दैट यू माइट हैव सप्ली इन मैथ्स ऑल्सो। सो बेटर है कि अपने आप को जो है, तेरे को तो स्कूल आने में क्या प्रॉब्लम है तुझे, हाँ दिलप्रीत पता नहीं इन सबको क्या प्रॉब्लम है, दिलप्रीत तो चलो एक साइड पे रहा। एनी हाउ सो क्यूबी इज इक्वल टू क्या, 4000 अपॉन रूट थ्री। चलिए हम फाइंड करना चाहते हैं वर्टिकल डिस्टेंस बिटवीन द टू एरोप्लेन्स, दैट मीन्स वी वांट टू फाइंड दिस पी क्यू। सो दिस पी क्यू दिस इज इक्वल टू टोटल डिस्टेंस पी बी माइनस द डिस्टेंस क्यू बी। फिगर विल मैटर अ लॉट इन सच क्वेश्चंस बिकॉज इट विल टेल यू दैट टू रीच द रिक्वायर्ड रिजल्ट वट इज टू बी सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम वॉट। ठीक है, ये आपको देखना पड़ेगा। दिस इज पी बी माइनस क्यू बी एंड पी बी इज गिवन टू बी 4000 एंड क्यू बी इज 4000 अपॉन रूट थ्री। सो टू डू द कैलकुलेशन इन बेटर वे, लेट अस टेक 4000 एज कॉमन। 4000 आपने कॉमन लिया, इन साइड इट इज 1 माइनस 1 अपॉन रूट थ्री, 1 माइनस 1 अपॉन रूट थ्री। सो रूट थ्री की वैल्यू
वो तो कोई फर्क नहीं है, चाहे पहले रैशनलाइज कर लो चाहे एलसीएम लेके। 4000 √3 − 1/√3, तो 4000 √3 − 1/√3 इंटू रूट थ्री न्यूमिरेटर एंड डिनोमिनेटर, दिस इज 4000 √3 × √3 = 3 एंड दिस गोज इनसाइड, दिस विल बी 3 − √3। अब यहाँ पे रूट थ्री की वैल्यू पुट कर दो, 1.732, सो यू विल बी हैविंग 4000 / 3, 3 − 1.732। आगे सॉल्व करो, यू विल गेट द आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अ मैन स्टैंडिंग ऑन द डेक ऑफ ए शिप विच इज 10 meters अबव द वॉटर लेवल, दिस इज द वॉटर लेवल, मैन इज स्टैंडिंग 10 meters अबव द वॉटर लेवल, पानी से 10 meters की ऊंचाई पे पर्सन इज स्टैंडिंग ऑन अ डेक ऑफ ए शिप, शिप के डेक पे पानी से 10 meters की ऊंचाई पे द मैन इज स्टैंडिंग, ही ऑब्जर्व्स द एंगल ऑफ एलिवेशन ऑफ द टॉप ऑफ ए हिल इज 60 degrees एंड एंगल ऑफ डिप्रेशन of the base of the hill it is 30 degrees, calculate the distance of the hill from the ship and the height of the hill, ठीक है, तो यहां पे हम हिल ले लेते हैं पहाड़ी, सो हाँ पहले ऊपर भी देखेगा, कभी हिल के टॉप को देखता है कभी बॉटम को, ठीक है, सो व्हेन ही इज लुकिंग एट द टॉप द एंगल ऑफ एलिवेशन इट इज फाउंड टू बी 60 degrees एंड व्हेन ही ऑब्जर्व द बॉटम ऑफ द हिल एंगल ऑफ एलिवेशन इट वाज फाउंड टू बी 30 degrees, वी नीड टू फाइंड द हाइट ऑफ द हिल एंड द डिस्टेंस ऑफ द हिल फ्रॉम द शिप। अब देखो ये इसको हम ई बोल दें अगर, तो ये हमारे पास हिल की हाइट है बीडी एंड अकॉर्डिंग टू फिगर दिस हाइट कंसिस्टिंग ऑफ टू डिस्टेंस, वन इज बीई अनदर इज डीई, दो डिस्टेंसेस हमें हमारे पास जो है हिल के हाइट में आ रहे हैं, तो इसमें से सम ऑफ द डिस्टेंस और सम ऑफ द पार्ट ऑफ द हाइट इज नोन टू अस, व्हाट इज दैट, बीई हमें पता है, ये 10 हमें पता है, तो दैट मींस दिस मच हाइट इज नीडेड टू फाइंड द हाइट ऑफ द हिल। Let us see. So we will start with the this small triangle. That means in triangle CAB, perpendicular CA upon base AB. If this is 30, using alternate interior, this will also be 30. This is equal to tan 30 degrees. CA is 10. Tan 30 is 1/√3. So AB is equal to tan root 3. Now we will discuss the above triangle, that is DEC. So I'm writing in triangle DEC, perpendicular DE upon base CE, this is equal to tan 60 degrees. So DE आप ऐसे ही छोड़ दो, we need to find, and CE is same as AB, AB 10√3 है, तो CE भी 10√3 हो गया, and tan 60 is √3, so DE is 10√3 × √3, so DE comes out to be 30, right, value of DE comes out to be 30, so you can well imagine that height of the hill, this will be equal to DE plus BE, that means 30 plus 10 comes out to be 40. And what is the distance of the hill from the ship?
दिस इज ए बी दैट इज 10 रूट 3। चलिए एक क्लाउड वाला क्वेश्चन मैंने करवाना है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन। एंगल ऑफ एलिवेशन ऑफ ए क्लाउड फ्रॉम ए पॉइंट 60 meters अबव द लेक इज 30 degrees एंड एंगल ऑफ डिप्रेशन ऑफ इट्स रिफ्लेक्शन इन द लेक इज गिवन टू बी 60 degrees। फाइंड द हाइट ऑफ द क्लाउड। देखो सबसे पहले ये लेक नीचे He says, लेक से 60 meters के ऊपर हमारे पास एक पॉइंट है, ये लेक है 60 meters ऊपर एक पॉइंट। इस पॉइंट से क्लाउड को जब देखा जा रहा है एंगल ऑफ एलिवेशन इट इज फाउंड टू बी 30 degrees बिकॉज दिस पर्सन 60 meters की हाइट पे पर्सन इज देयर एंड ही इज ऑब्जर्विंग द क्लाउड दैट मींस टॉप ऑफ द क्लाउड सो द हॉरिजॉन्टल लेवल इज टू बी ड्रॉन फ्रॉम द पॉइंट पी। ठीक है, यहां से जब क्लाउड की पोजीशन उसने देखी एंगल ऑफ एलिवेशन इट वाज फाउंड टू बी 30 degrees एंड एंगल ऑफ डिप्रेशन ऑफ द रिफ्लेक्शन ऑफ द क्लाउड इन द लेक इट इज फाउंड टू बी 60 degrees। अब देखो यहां से यहां तक हमारे पास दिस इज सी दिस इज आई एम टेकिंग इट टू बी ए बी बी पोजीशन ऑफ लेक लेट इट बी डी। यहां से यहां तक पूरा यहां तक हमारे पास क्लाउड की हाइट हो जाएगी। अगर हम रिफ्लेक्शन की बात करें तो ये पूरी हाइट जो है ये जाके पानी में रिफ्लेक्शन बन जाएगी। राइट, तो हम रिफ्लेक्शन का पॉइंट ले लेते हैं यहाँ पे डी डैश या ई ले लो। इस क्लाउड की जब रिफ्लेक्शन को देखा जा रहा है दैट इज इन द वॉटर एंगल ऑफ डिप्रेशन इट वॉज फाउंड टू बी 60 degrees। कितने डिग्री एंगल ऑफ डिप्रेशन के साथ? 60 degrees एंगल ऑफ डिप्रेशन के साथ। ठीक है, सो व्हाट वी नीड टू फाइंड, वी नीड टू फाइंड हाइट ऑफ द क्लाउड। चलिए हमें जो है क्लाउड की हाइट देखनी है। जो क्लाउड की हाइट का आंसर आएगा दैट यू विल कैलकुलेट फ्रॉम द सरफेस ऑफ द लेक। लेक के सरफेस से आपने क्लाउड की हाइट जो है वो फाइंड करनी है। दैट मींस यू नीड टू फाइंड दिस बीसी और इस बीसी में कुछ डिस्टेंस तो आपको पता ही है, ये वाला बीडी डिस्टेंस कितना? 60 meters। This distance is known to us, that is 60 meters, and this much distance is needed. And after finding this distance CD, we will add it to 60, and accordingly, the answer will be there for the height of the cloud that we will measure from the surface of the lake. Right? बस इसकी figure ही बनानी थोड़ी मुश्किल है। जिसको figure बनानी आ गई, जिसको इसका concept figure के through समझ आ गया, उसके लिए question कुछ नहीं है। ये पूरी हाइट नीचे है, अभी मैं इतना बना नहीं पाई एक्यूरेटली, पूरा नीचे है जितनी, क्योंकि जब हम किसी चीज की रिफ्लेक्शन देखते हैं तो जो है वो पूरी ही, हम अपनी ही परछाई देखें, हम ऐसे नदी के पास अगर खड़े हो तो हमारी पूरी बॉडी रोटेट होके हमें नजर आती है। ठीक है, पानी में जब हम अपनी परछाई शेडो देखते हैं इट इज लाइक द होल बॉडी इज रोटेटेड एंड वी गेट द शेडो। ये तो ना जब मतलब वहां पे क्या कहते हैं इसको, फॉरेन में जो प्रैक्टिकल सिस्टम ऑफ एजुकेशन है वो यही कहता है कि अगर लेक वाला क्वेश्चन आया है तो बच्चों को लेक के पास लेके जाओ। मतलब अगर ये क्वेश्चन है तो बच्चों को पूरा प्रैक्टिकल प्रैक्टिकली दिखाओ। हमने कौन सा पानी पीने जाना लेक में से?
इतना भी गंदा पानी नहीं है हमारा कि रिफ्लेक्शन. चलो एनी हाउ, सो ये हमें फाइंड करना है. अब तो करो, जो रहती सहती कसर थी वो कोरोना ने पूरी कर दी. बेचारे नर्सरी के बच्चे पता ही नहीं स्कूल क्या होता है, ऑनलाइन बैठ के ए टू जेड सीख रहे हैं. तो हम भी तो उसी नाम में सवार हैं. अगर हमें मौका मिल रहा है कि हम स्कूल आए, स्टिल वी आर सिटिंग एट होम. पता नहीं फॉर होम, फॉर होम यू आर वेटिंग फॉर. विंटर ब्रेक इज ओवर, स्कूल इज ओपन नाउ फॉर यू पीपल. चलिए एनी हाउ, सो ये देखो वृंदा सोई उठी है, आंखें मल दी ऐसे. यस, तभी तो वीडियोस नहीं ऑन करते क्योंकि पता है कि मैम को पता चल जाना कि हम तो अभी सुते उठे हैं. यस लिसन, हमें फाइंड करना है वैल्यू ऑफ दिस बीसी, प्लीज कॉल. तो इसके लिए वी नीड दिस सीडी. सीडी के लिए वी विल वॉक इन दिस ट्राइंगल. But to walk in this triangle and to find CD, one of the other sides should be known, and that is PD. We will find PD using what? Using the triangle PDE. इस triangle PDE को use करते हुए हम जो है CD की value find करेंगे. We are using this triangle PDE and using the concept of ratio, we are getting perpendicular DE upon base PD. This is equal to tan 60 degree. Right? So, इस DE में अब हमारे पास क्या है? देखो, अगर मैं इस डिस्टेंस को, हाँ जी, what do you need, both of you? पेन तो आपके हैंड में, लिख तो आप कुछ रहे नहीं हो. This is h, इस हाइट को हम h मान लें, ठीक है? और ये वाला डिस्टेंस जो है ये क्या होगा? This is the question. That is this distance DE. इस डिस्टेंस DE में दो डिस्टेंसेस हैं. One is DB, another is BE. And PD we need to find tan 60 root 3. अब ये जो DB हमारे पास है, this is you can say 60. This is given to be 60. And this BE is the reflection of this whole distance. This whole distance is h plus 60. तो ये पूरा डिस्टेंस नीचे की तरफ जा रहा है, तो यानी कि BE की वैल्यू कितनी आएगी? h plus 60. यही बच्चों को इसमें कंफ्यूजन होती है कि ये वैल्यू क्या है. So this is h plus 120. This is equal to over root 3 is equal to PD. तो आपके पास PD आ गया h plus 120 upon root 3. This PD, this comes out to be h plus 120 upon root 3. ठीक होगी बात? PD की वैल्यू आ गई आपके पास. अब यू विल स्टार्ट इन दिस स्मॉलर ट्राइंगल. ये वाला स्मॉलर जो ट्राइंगल है इसमें आप लगाओगे रेशियो का कॉन्सेप्ट. स्मॉलर ट्राइंगल में अगर हम देखें तो दिस इज इन ट्राइंगल सीडीपी परपेंडिकुलर अपॉन बेस इक्वल टू टेन 30 डिग्री. ठीक है, सीडी इज एच एंड पीडी यू कैन हैव एच प्लस 120 अपॉन रूट 3. पीडी यू कैन हैव एच प्लस 120 अपॉन रूट 3 एंड टेन 30 इज 1 अपॉन रूट 3. क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो h रूट 3, दिस इज इक्वल टू h प्लस 120 अपॉन रूट 3. अगेन डूइंग द क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, रूट 3 विल गोज ऑन अनदर साइड, इट विल बिकम 3h इज इक्वल टू h प्लस 120. सो 2h इज इक्वल टू 120 एंड h इज इक्वल टू 60 मीटर. ये वाली h की हाइट 60 मीटर है, बट वी हैव टू फाइंड द हाइट ऑफ द क्लाउड फ्रॉम द सरफेस ऑफ द लेक, राइट? सो फ्रॉम द सरफेस ऑफ द लेक इफ वी वांट टू फाइंड द हाइट, 60 प्लस 60 इट विल गिव यू 120. 26 स्टूडेंट ऑन द स्क्रीन एंड 9 हियर, 35. अगेन देखिए जरा कौन से 7 है आज.
हाँ ठीक है, 25 + 9 = 34। एक मिनट प्लीज। रोल नंबर 1 अखिलेश प्रेजेंट, अंशिका इज देयर। रोल नंबर 3 कौन है? आशिमा, आशिमा एब्सेंट है। एक को लिखना, लिखते जाओ साथ साथ। रोल नंबर 4 बलजिंदर इज हियर, 5 भावना, 6 इज हियर, 7 दक्ष इज हियर, 8 रोल नंबर दिलप्रीत इज हियर। रोल नंबर 9 एक ज्योत, आई थिंक है एक ज्योति। रोल नंबर 10 हरजोत सिंह है। 11 12 इज देयर। रोल नंबर 13 हु इज 13? आई थिंक जयदित्य इज मिसिंग टुडे। रोल नंबर 13 14 इज देयर, 15 इज देयर, 16 कैविश, 16 इज नॉट देयर, नहीं काव्यांश, कैविश इज देयर। रोल नंबर 18 केशव कालड़ा, नॉट देयर, केशव रिक्की इज हियर। रोल नंबर 20 कीर्ति इज हियर। 21 कृष्णा, आई थिंक कृष्णा इज एब्सेंट, नहीं जयदित्य है बेटे, जयदित्य है, कृष्णा इज एब्सेंट, लक्ष्य इज हियर। रोल नंबर 23 माधव, माधव इज हियर। 24 ओशियन, ओशियन नहीं। कितने स्टूडेंट्स हो गए? 5 एब्सेंट, अभी भी 2 बच्चे नहीं है, और कौन है? 33 सक्षम में है एब्सेंट, एंड आई थिंक 26 पारुल। बताना सारा नेम्स, आशिमा, काव्यांश, केशव कालड़ा, कृष्णा एंड ओशिन सक्षम में है। यस अंशिका मैम, सक्षम है प्रेजेंट है, वंशिका एब्सेंट है। हाँ सक्षम में है, कहाँ है सक्षम, मेरे को तो कहीं दिखी, हाँ सक्षम है, वंशिका एब्सेंट है। चलो चलिए, विल कंटिन्यू टुमारो, विल स्टार्ट विद द नेक्स्ट चैप्टर, दैट इज सर्कल्स, राइट। केशव कालड़ा इज आल्सो देयर, ही इज रेजिंग हैंड।